एक कप सिरप जिसे हम सेब समझते हैं उसने 11 बच्चों की जान ले ली है। 1 से 6 साल तक के बच्चे कुछ ही दिनों में गुजर गए हैं। ये केस टॉक्सिक केमिकल डाइथोलिन ग्लाइकोल की वजह से हुआ है, जो जब बॉडी में जाता है तो लीवर, किडनी और ब्रेन तीनों को नुकसान पहुंचाता है। गवर्नमेंट ने टेस्ट में कंफर्म किया है कि कुछ सिरप्स में DEG की मात्रा यानी कि डाइथोलिन ग्लाइकोल की मात्रा लिमिट से कई गुना ज्यादा थी। अब ऑथोरिटीज ने उन बैचेस को रिकॉल किया है और डॉक्टर्स सलाह दे रहे हैं कि बिना प्रिस्क्रिप्शन के कोई भी सिरप ना लें। स्पेशली बच्चों के लिए यह जिंदगी और मौत का सवाल बन सकता है। तो स्टे सेफ एंड स्टे इन्फॉर्म्ड।